दोस्तों, यह शमी का पौधा है। यह एक स्पिरिचुअल और मेडिसिनल प्लांट है। स्पिरिचुअली यह पौधा बहुत शुभ माना जाता है और सुरक्षा और उन्नति का प्रतीक माना जाता है। इस पौधे में देवी देवताओं का वास माना जाता है और इसकी पूजा की जाती है। यह पौधा बहुत ही अच्छा एयर प्यूरीफायर है। इसके अलावा दोस्तों, औषधीय गुणों से भरपूर होने के कारण इस पौधे के सभी हिस्सों का उपयोग ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम में और आयुर्वेदा में दवाइयाँ बनाने में किया जाता है।